بر علی و اولاد علی صلوات. جیسے کہ بھی آپ لوگوں نے سنا ہے اس محفل کی خدمتگار مجلس کی ابتدا کرنے والی حدیث کے ساتھ پڑھنے والی یقیناً مولا کی بارگاہ سے اجر پا رہی ہوں گی, مولا کی عزاداری عالم برزخ میں کر رہی ہوں گی. ایک مرتبہ آپ سب سے التماس ہے اشرف بانو بنت اسماعیل جمال کے لیے سورہ فاتحہ کی تلاوت کر دیجیے. سورہ الحمد کی تلاوت کے صدقے میں خدایا ان کے مراتب میں اضافہ کر, ان کو معصومین کا قرب عطا فرما. ایک مرتبہ باواز بلند سلوات دیں. ایک اور سورہ فاتحہ کی نماز ہے جمیع شہداء کربلا کے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين باري الخلائق أجمعين فاطر السماوات والارضین والصلاة والسلام على اشرف الاولین والآخرین خاتم النبیین شفیع المذنبین ابی القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المظلومين المقسومين ولعنة الله الدائمة الباقية وعلى أعدائهم وقتلتهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعده فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. تمام تر تعریفیں اس خدائے بزرگ و برتر کے لیے ہیں جو سب سے بلند تر ہے, نہ جس سے پہلے کوئی اول تھا نہ جس کے بعد کوئی آخر ہوگا. اور وہ رحمتوں والا خدا ہے, وہ برکتوں والا خدا ہے, محبتوں والا خدا ہے. اور وہ ایسی محبت کرتا ہے کہ پروردگار عالم ہم سے اگر آج کوئی پوچھے کہ آپ کیوں اہل بیت سے محبت کرتے ہیں, ہم آج کل بڑی جنگ ہے لوگ اپنے طور سے اپنی عقل سے فیصلے کر کے کہ بھائی کون افضل ہے, اہل بیت افضل ہے, صحابہ افضل ہے, سوال بہت گردش کر رہا ہے. کیا کہ بھائی آپ اہل بیت سے محبت کیوں کرتے ہیں؟ بڑا آسان سا جواب ہے, ہم اہل بیت سے اس لیے محبت کرتے ہیں کہ خدا محبت کرتا ہے. اور خدا کہاں محبت کرتا ہے؟ پچھلی مجلس سے میں نے آپ کے سامنے بیان کیا سورہ شورا کی آیت نمبر 23 میں پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودتہ فی القربا. اے رسول کہہ دو میں تم سے اجر رسالت کچھ نہیں مانگتا سوائے اس کے کہ میرے اقربا سے مودت کرو. اول تو اگر ہم سوچیں تو یہ اجر رسالت کوئی ادا کر سکتا ہے؟ جو رسول نے تکلیفیں اٹھائی, جو رسول نے مصائب جھیلے, جو رسول نے تانے اٹھائے, ہم تو ذرا ذرا سے تکلیفوں پہ دل گرفتہ ہو جاتے ہیں کہ بس ہم تو اللہ سے شکایت ہیں, مگر رسول کی تکلیفیں. اور خدا کہہ رہا ہے کہ تو تم تم سے اجر رسالت نہیں مانگتا, اس لیے نہیں مانگتا کہ ہم دے ہی نہیں سکتے. اگر تم سے کچھ چاہیے
तो वो ये कि मेरे अकरबा से मोहब्बत करो। तो हम अहले बैत से मोहब्बत इसलिए करते हैं कि खुदा इनसे मोहब्बत करता है, और सिर्फ खुदा नहीं, खुदा का रसूल भी मोहब्बत करता है। एक बहुत मशहूर हदीस जो आप सबको अजबर है, याद है, मगर मुश्किल ये है कि अमूमन उस हदीस को आधा पढ़ा गया है, और वो हदीस क्या है, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, रसूल इस्लाम के जुमले, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। अच्छा, ये सबको याद है, मगर ये हदीस मुकम्मल कैसे होती है, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन अहब्बल्लाहु मन अहब्बा हुसैन, अल्लाह उससे मोहब्बत करता है जो हुसैन से मोहब्बत करे। यह हमारा फर्श अज़ा पे आना, ये मजलिस अज़ा का फर्श बिछाना, ये भले चार औरतें हों, भले 4,000 औरतें हों, ये फर्श अज़ा की कीमत ही हम क्यों आके बैठते हैं, इसलिए कि रसूल ने कहा हुसैन से मोहब्बत करोगे अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। तो हम इसलिए अहले बैत से मोहब्बत करते हैं कि खुदा मोहब्बत करता है, रसूल मोहब्बत करते हैं, और ये खुद ये आले मोहम्मद इस शान के हैं, जो इनसे मोहब्बत करे वो उनसे मोहब्बत करे। मौला हमसे मोहब्बत करते हैं, और कैसी मोहब्बत है, आज बहुत सारी परेशानियां ऐसी होती हैं कि जब हम सोचते हैं काश इमाम ज़माना का ज़हूर हो जाता तो मौला के कदमों में बैठ के मौला को बताते, मौला ये परेशानी है, मौला क्या हाल हो, और मौला फौरन जवाब देते। मैं किताबों को जब मजलिस की तैयारी के लिए खंगाल रही थी, किताब है हिकमत नामाए इमाम हुसैन, उसमें दो जिल्दें हैं और पूरी इमाम हुसैन के कलमात को जमा कर दिया है, जो इमाम हुसैन ने दुआएं बताई, जो इमाम हुसैन ने अहादीस बताई, यानी इमाम के तमाम कलाम को जमा कर दिया हिकमतनामा इमाम हुसैन। उसमें एक रिवायत है, आज हम सब खवातीन या तो घुटने खराब हो गए हैं या कमर जवाब देगी, अक्सरियत का, बल्कि अब तो एक मेरी दोस्त, उसका इंतकाल हो चुका है, उसका एक जुमला मुझे याद रहता है, आज से 4 साल पहले मजलिस पढ़ने गई तो कह लेंगी देखो जैसे हम ज्यारतों पे जाते हैं तो अपनी एक फोल्डिंग चेयर साथ ले जाते हैं, कह लेंगे अब वो जमाना दूर नहीं जब मजलिसों में भी सब इस तरह की चेयर का हुजूम होगा और उस पर लोग बैठे हुए साथ अपने चेयर लेके आएंगे। वाकई तकलीफ में मुब्तला है तो क्या करें। जब मैंने उस किताब को खोला उसमें एक रिवायत मिली, और वो रिवायत ये थी, एक शख्स इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आया, और मौला हुसैन से कहते हैं मौला मेरी कमर में इतनी तकलीफ है कि मैं नमाज के लिए उठ नहीं पाता, बैठा हूं जब नमाज के कयाम के लिए खड़ा होना चाहूं तो उठ नहीं पाता। और यकीन जानिए आज हम जो लोग कुर्सियों पर बैठ के नमाज पढ़ते हैं ना, एक चीज को बहुत मिस करते हैं, जो सर को जमीन पे रख के सजदे की लज्जत है वो पा ही नहीं सकता इंसान। जितना खुदा के आगे झुकते जाइए आप सजदे की लज्जतों को पाते जाएंगे। तो वो शख्स आके कहता है मौला मेरी कमर में इतना दर्द है कि मैं नमाज के लिए बैठा हुआ होता हूँ, खड़ा होना चाहता हूँ तो खड़ा नहीं हो पाता। मौला कहते हैं तुमने उस दुआ से इस्तेफादा नहीं किया जो हम अहले बैत ने बताई है, किसी भी दर्द में किसी भी मुश्किल में पड़ो। का मौला मैं नहीं जानता। मौला कहते हैं सुनो जिस जगह पे दर्द है उस जगह, अब मौला का ये अल्फाज गौर से सुनिए, जिस जगह पे, यानी फकत कमर के लिए नहीं, कहीं पे भी अगर दर्द है, जिस जगह पे दर्द है हाथ रखो और पढ़ो बिस्मिल्लाही व बिल्लाही। ये तो जुमले आसान है, बहुत सारे दुआ में हम पढ़ते हैं बिस्मिल्लाही व बिल्लाही व सलाम अला रसूलिल्लाही, छोटी सी बात है, इतना सा पढ़ा। उसके बाद सूरह जुमर की आयत नंबर 67 एक आयत जब ही पढ़ लिया बिस्मिल्लाही व बिल्लाही व सलाम अला रसूलिल्लाही व मा कदरुल्लाह हक्का कदरही, ये आयत है एक आयत, जो इस आयत को पढ़ के उस दर्द की जगह पे मलेगा वो दर्द खत्म हो जाएगा। वो शख्स कहता है जब मैंने इमाम हुसैन से इस दुआ को सुना और घर गया और कमर पे हाथ रख के दुआ को पढ़ा और मैं हैरान था जैसा मौला हुसैन ने कहा वैसे ही मेरी कमर का दर्द हमेशा के लिए जुदा हो गया। सलावत दीजिए बाबा से। बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि हम लोग कहते हैं ये भी पढ़ लिया ये भी पढ़ लिया क्या करें दर्द नहीं जाता। बात यह है कि हमारे पास तहारत ज़बान नहीं है, हम इसी ज़बान से गीबत भी करते हैं झूठ भी बोलते हैं और फिर उसी ज़बान से कुरान की तिलावत भी करते हैं, मगर जब इमाम ने कह दिया तो अब इस दुआ को पढ़िए, वो खुदा सबकी सुनता है।
यकीनन हमारे एक दफा नहीं सर, दो दफा से तीन दफा हम पढ़ते रहेंगे, खुदा शिफा देने वाला तू ही है, इमाम हुसैन ने तरीका बता दिया, अब तुझे वास्ता है पंजतन का, हम पढ़ रहे हैं तेरा कलाम और तू हमारे दर्द से शिफा देगा। उसी किताब में एक और रिवायत है जो आप तक पहुंचा दूं और इस मजलिस का रूहानी तबरक, वो क्या, एक शख्स आया चौथे इमाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के पास, वो आगे कहते हैं मौला मेरे घुटनों में बहुत दर्द है और मौला इतनी तकलीफ है कि मैं आपकी ज़ियारत के लिए आना चाहता हूँ, मैं चल नहीं पा रहा होता, इतना दर्द है। तो चौथे इमाम कहते हैं तूने मेरे बाबा की दुआ को नहीं सुना? हाँ नहीं सुना, आप बता दीजिए। कहा मेरे बाबा हुसैन इब्ने अली कहते थे अगर घुटनों में दर्द है हाथ रख के सूरह फतह की इब्तदाई 7 आयतों को पढ़ते जाओ और हाथ से मसलते जाओ, हाथ मस करते जाओ और सब अव्वल और आखिर दुरूद के साथ, और अगर तुम सूरह फतह की इन 7 आयतों को पढ़ोगे तो परवरदिगार आलम तुमको शिफा दे देगा। वो शख्स कहता है जब मैं इमाम की बारगाह से लौट के घर गया और मैंने सूरह फतह की इन्हीं 7 आयतों को पढ़ना शुरू किया तो परवरदिगार आलम ने इस कलाम इलाही की बरकत से, मासूमीन के वास्ते की बरकत से मुझे शिफाए कुल्ली अदा कर दी। सलावत दीजिए बाबा से पूरा, तो आज हमने सिर्फ फकत सुना नहीं है, मुझ समेत आज हमने सुना नहीं है, आज से हम अमल शुरू करेंगे। हम दोनों दुआओं को जहां हमें तकलीफ है उस दर्द के मकाम पे करके पढ़े, यकीन से पढ़िए, कभी भी दुआ की आजमाइश मत कीजिएगा। मासूमीन कहते हैं कभी दुआ करने पढ़ते हैं चलो होगा दर फायदा होगा नहीं होगा पता चल, नहीं, इस यकीन से पढ़िए कि खुदा मासूमीन के सदक़े में शिफा दे देगा। और इंशाल्लाह हम और आप सब इस दुआ को पढ़ेंगे और हम आले मोहम्मद से मोहब्बत इसलिए करते हैं कि ये मौला हमसे मोहब्बत करते हैं, वक्त का इमाम हमसे मोहब्बत करने लगता है। और कैसे मोहब्बत करने लगता है, वक्त का इमाम कौन है, इमाम हुसैन की औलाद, अली इब्ने अबी तालिब की औलाद, और किस तरह अपने चाहने वालों से राजी रहते हैं जो अहले बैत से मोहब्बत करता है। किताब फजाइल करामात इमाम हुसैन, उसमें एक रिवायत है और उस रिवायत में लिखा है कि सैयद मोहम्मद कुज़्ज़वीनी करबला की ज्यारत के सफर पे तैयार हुए, हिल्ला में रहते थे, हिल्ला से निकले और करबला जाना चाहते हैं। जैसे ही तवीरज के मकाम पे पहुंचे, वहां नहर तवीरज के मकाम पे पहुंचे तो वहां बहुत सारे मौला हुसैन के जायर खड़े हुए थे। उनसे पूछा क्यों तुम लोग आगे क्यों नहीं बढ़ते हो? कहा इसलिए कि रास्ते में डाकू हैं और डाकू सबका मालो असबाब लूट रहे हैं, जो लोग गए उनका सब मालो असबाब लूट लिया, उनको मारा, तो हम खौफजदा हैं। मौला हुसैन की ज्यारत तो चाहते हैं मगर अगर मालो असबाब लूट गया तो। एक बार की कहते हैं हम सब परेशान खड़े हुए थे, एकदम बारिश हुई। जब बारिश हुई तो बारिश में खुदा कहता है कि दुआ मांगो, खुदा दुआ कबूल करता है। सैयद मोहम्मद कुज़्ज़वीनी कहते हैं मैंने हाथों को उठा के आसमान की तरफ और गिड़गिड़ा के खुदा से दुआ की, खुदा ये ज़ाहिर हुसैन खड़े हैं, हुसैन थे जिससे तू मोहब्बत करता है, ये उसकी ज़ियारत को जाना चाहते हैं। परवरदिगार आलम उन डाकुओं को दूर कर दे, उस रास्ते से दूर कर दे ताकि ज़ायरीन जा सके। कहा मैंने मासूमीन का वास्ता देकर खुदा की बारगाह में सवाल किया। चंद लम्हे गुजरे थे, एक घुड़सवार आया और आके कहता है तो आप लोग ज़ायरीन हैं, आप ज़ियारत का सफर करें, और डाकू रास्ते से हट गए, महफूज है रास्ता। जब उसने ये कहा तो अभी हम परेशानी करते ये शख्स कौन है और क्यों हमें कह रहा है। एक बार की वो सैयद मोहम्मद कुज़्ज़वीनी का नाम लेता है, कुज़्ज़वीनी आप आगे बढ़िए, मेहदी कुज़्ज़वीनी आप आगे बढ़िए और आप आगे बढ़ के सबको गाइड कीजिए और करबला का सफर कीजिए। सैयद मेहदी कुज़्ज़वीनी कहते हैं हम आगे, हमारे आगे वो जो जवान था घोड़सवार घोड़े पे सवार आगे आगे, हम उसके पीछे पीछे, और रास्ता तय करते करते जब हम करबला के करीब पहुंचे अचानक वो घोड़सवार गायब हो गया। जब वो गायब हो गया तो मैंने समझा ये मेरे वक्त के इमाम थे जो हमें गाइड कर रहे हैं। जब हम करबला की सरहद पे पहुंचे तो जो पुलिस वाले जो सरहद वाले थे, तुम आ कैसे गए, रास्ते में तो डाकू लूट रहे थे। तो जो काफले में जायरीन थे उनमें से एक जायर बोला जो किसान था, का वजह यही कि रास्ते में जहां डाकू का खैमा लगा था वहां एक घुड़सवार आया और आके उसने उनको कहा अगर तुमने जायर हुसैन को तकलीफ पहुंचाई खत्म कर दूंगा तुमको। उसके जुमलों में इतनी तासीर थी कि वो खौफ उनके दिल में उतर गया।
और एक बारगी वो उस रास्ते को छोड़ के चले गए। जब वो रास्ते को छोड़ के चले गए तो हमारा काफिला आराम से ज़ाहिर हुसैन का करबला पहुंच गया। तो पूछते हैं सैयद मोहम्मद मेहदी कुज़मिनी, उस घुड़सवार का हुलिया क्या था? अब जो घुड़सवार का हुलिया बताया तो वो वही हुलिया था जो आगे आगे उनके घुड़सवार चल रहा था। वो कौन था? वक्त के इमाम थे, खुद हिफाजत करने आए थे। सलावत दीजिए बाबा से। हम क्यों ना अहले बैत से मोहब्बत करें, हम क्यों ना आज़ादारी इमाम के लिए ख़त्म हो जाए। आज आज़ादारी के दुश्मन पैदा हो रहे हैं, और आज नहीं पैदा हो रहे, हर ज़माने में। हम शियों के लिए कोई नई बात नहीं है, हम अज़ल से देख रहे हैं। जब से वाकई करबला हुआ है, आज़ादारी इमाम हुसैन के दुश्मन थे, हैं और रहेंगे। हम घबराते क्यों नहीं? इसलिए कि मौला हमारे साथ हैं। जब अली इब्ने अबी तालिब ने कह दिया कि हम आज़ादारी की हिफाजत करो, कब कहा मौला ने? मदीने में एक मरतबा आज़ादारी पाबंदी लग गई। जब मदीने में आज़ादारी पाबंदी लगी तो जो लोग घरों में अशरे करते थे उन्होंने मना कर दिया कि अब यहाँ से पुलिस उठा के ले जाएगी, जेलों में डाल देगी, तो जान की हिफाजत नहीं है। जब ये ऐलान मुहर्रम से पहले हुआ था, मुहर्रम की जब चांद निकल आया, कल पहली मुहर्रम है, अब लोग परेशान हैं, इस साल मजलिसें नहीं होंगी, अशरे नहीं होंगे। एक बार की रात, आधी रात गुजर गई, जिसके घर में अशरा होता था किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। जब दरवाजा खटखटाया उसने, आधी रात कौन आता है, पता नहीं, पुलिस ने छापा डाल दिया, मुझे उठाना चाहती है। जब दरवाजा खोला तो एक शख्स खड़ा था। कहा तुम आज़ादारी करो, कुछ नहीं होगा। कहा आप कौन है? कहा मुझसे ना पूछो मैं कौन हूँ, जो सामने घुड़सवार खड़े हैं ना वो अली इब्ने अबी तालिब हैं, और उन्होंने कहा है तुम आज़ादारी करो, हिफाजत हम कर रहे हैं। तो जिस आज़ादारी की हिफाजत अली इब्ने अबी तालिब करें, कौन एक उस आज़ादारी को ख़त्म कर दे? मगर हमें क्या करना है? हमें भी तो कुछ करना है ना। हमें ये करना है, अली के वही चार नाम, या काहिर अल अदूवे, या वाली अल वली, या मजहर अल अजायब, या मुर्तज़ा अली, अपना मामूल बना लीजिए। रोजाना किसी भी वक्त एक तस्बीह पढ़ के और खुदा से दुआ कीजिए, मौला आज़ादारी इमाम हुसैन की भी हिफाजत कीजिए, आज़ादारों की भी हिफाजत कीजिए। कुछ नहीं होगा, मौला नहीं के पाने, मगर हमने क्या करना है कि एक तस्बीह मुस्तकलन 8 रबीउल अव्वल तक तो अपना वजीफा बना लीजिए। दिन का कोई टाइम मखसूस कर लीजिए, चाहे नमाज पढ़ने के बाद, चाहे आराम कर रहे हैं, बिस्तर पे लेटे हैं, तस्बीह हाथ में है, और ये मौला अली के चारों नाम की तस्बीह पढ़िए, और खुदा हमारी आज़ादारी को महफूज रखेगा, इसी शान से बरपा होगी जिस तरह से होती रही है। सलावात भेजिए बाबा से। हम अपने मौला से इसलिए मोहब्बत करते हैं, खुदा मोहब्बत करता है, रसूल मोहब्बत करते हैं, खुद मौला मोहब्बत करते हैं। और कैसी मोहब्बत करते हैं? छठे इमाम सादिक आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, छठे इमाम इरशाद फरमाते हैं, हम अपने शियों को ऐसे पहचानते हैं जैसे एक इंसान अपने अहले खाना को पहचानता है। मौला की मोहब्बत भरे जुमले, हम अपने शियों को ऐसे पहचानते हैं जैसे एक इंसान अपने अहले खाना को पहचानता है। तो जो इतनी मोहब्बत करते हों, उनकी मोहब्बत में कैसे अज़ा के फर्श पे ना आए। और इतनी मोहब्बत है कि रसूल इस्लाम कहते हैं अपनी औलादों की तरबियत, मेरी मोहब्बत, मेरे अहले बैत की मोहब्बत और कुरान की मोहब्बत पे करो। और दसवें की मजलिस में हमारी गुफ्तगू चल रही थी कि जो रसूलुल्लाह ये फरमान है कि अपने बच्चों को इस तरह पालो कि उनके अंदर मेरी मोहब्बत भी हो, मेरे अहले बैत की मोहब्बत भी हो और कुरान की मोहब्बत भी हो। और इसके सिलसिले में चौथे इमाम की दुआ सैफ़ सज्जादिया की 25 नंबर की दुआ, औलाद की तरबियत, उस पर गुफ्तगू हो रही थी। पिछली मजलिस से मैंने 3 नुकात बयान कर दिए थे। ये दुआ फकत पढ़ने के लिए नहीं, पढ़िए, मगर जो पैगाम मौला ने दिया है, जो पैगाम अली इब्ने अबी तालिब ने कूफे के मेंबर पे दिया, वही पैगाम चौथे इमाम ने अपनी दुआओं में दिया। और वो मैं उन नुकात को बयान कर रही हूँ। पिछली मजलिस से मैंने 3 नुकात बयान किए थे, दोहरा दूं ताकि तसलसल हो जाए। पिछली मजलिस से मैंने कहा था अपने बच्चों की तूले उम्र मांगी है, मौला कह रहे हैं, दुआ का आगाज ऐसे हुआ है कि बारिलाह मेरी औलाद को तूले उम्र अता कर। फिर दूसरा नुक्ता, मौला कहते हैं अल्लाह से मांगो, अल्लाह हमारी औलाद को अपना फर्मा बरदार,
अपने दोस्तों का दोस्त अपने दुश्मनों का दुश्मन करार दे, ये पिछली मेडिसिन नुकता बयान हुआ। और तीसरा आखिरी नुकता जो मैं दसवें की मेडिसिन बयान किया था वो ये था, हमारी औलाद को हमारा कायम मकाम बना दे। मतलब जो नेकियां हम कर रहे हैं उन नेकियों पे हमारे बच्चे भी पाबंद रहें। आज की मेडिसिन चौथा नुकता सैफे सज्जादिया की दुआ का जुमला, मौला कहते हैं बारे लाहा मेरी औलाद को नाफरमान सरकश मुखालिफ और खताकार ना बनाना और उनसे अच्छे बर्ताव में मेरी मदद फरमाना। अभी दो मुख्तलिफ जुमले हैं, गौर कीजिएगा। बाबा से बोला सलावत भेज दीजिए एक मरतबा। मेरी औलाद को नाफरमान सरकश और मुखालिफ ना बनाना। आज के दौर में क्या है, बच्चे क्या करते हैं, कोई काम आप नहीं जानती, आप घर में रहती हैं, हम आपसे बेहतर जानते हैं, आपको नहीं पता ये आपके जमाने में होता होगा। और कभी कभी हम सोचते हैं हम आज से 1000-2000 साल पुराने जमाने में थे, जो बच्चे हमारे कहते हैं आपके जमाने में होता था, आज के जमाने में नहीं होता। अच्छा अगर किसी से गलती हो जाए, बच्चा कोई काम गलत कर रहा है और टोक दीजिए तो जवाब क्या मिलता है, क्यों, क्या कभी किसी से गलती नहीं होती है, गलती होगी तो क्या हुआ। ये जुमले क्या है, ये सरकशी है। अल्लाह करे आपने ना देखे हो, मैंने इस एक साल के दौरान ऐसे ऐसे सरकश लोगों को देख लिया जो खानदान सादात से हैं, जो मोमिन हैं, और ऐसी सरकशी की बातें खवातीन हैं जो अब घरों में आबाद हैं। अब उनके जुमले क्या, अब आज के दौर में ऐसा मुमकिन नहीं है कि हम मेकअप किए बगैर घर से बाहर चले जाएं, आज के दौर में ऐसा मुमकिन नहीं है कि हम पर्दा कर सकें। पर्दा दार खवातीन ने पर्दे उतार के दुपट्टे जॉर्जेट के गले में डाल दिए, ये मेरी आंखों देखी बात है। क्या है ये सरकशी, पता है खुद नहीं आए, खुदा ने भेजा है, चले जाएंगे जब खुदा बुला लेगा, और सिर्फ बुला नहीं लेगा, खुदा कब्र में जाते ही सवाल करेगा। जब जिंदगी भर की एक एक सांस का जवाब देना होगा क्या कहेंगे खुदा से। बच्चे हैं झूठ बोल के, अरे हम तो मजाक कर रहे थे, झूठ बोलना गुनाह कबीरा है। और जब बच्चों को किसी गलती पता, बेटा ऐसा नहीं करो ये गलत है, तो क्या हुआ, हमें करने दीजिए। आजकल के फिर माँ बाप पीछे हट जाते हैं, बच्चे बड़े एक्साइटमेंट वाले हैं, बच्चे बड़ा थ्रिल पसंद करते हैं, ये थ्रिल नहीं है, ये एक्साइटमेंट नहीं है, ये सरकशी है। यही जब रुख मजबूत हो जाए, सद्दाम लईन यजीद जितने शद्दाद और नमरूद है, क्या ये माओ के पेट से बुरे थे, नहीं माँ के पेट से बुरे नहीं थे, इसी दुनिया में आके सरकशी पे इतने गालिब हो गए कि खुदा के मुकाबले में खुदाई का दावा करने लगे। तो मौला चौथे इमाम दुआ में बता रहे हैं ये अल्लाह से मांगो, खुदा हमारी औलाद को नाफरमान ना करना, सरकश ना करना, और तुम कोशिश करो अपने घर का माहौल ऐसा बनाओ कि तुम्हारे घर के माहौल में सरकशी ना आए। अच्छा अगला जुमला क्या है मौला का, मौला इनसे अच्छे बर्ताव में मेरी मदद फरमा। बहुत गौर तलब जुमला है, जरा सा बच्चा कोई बदतमीज हो जाए तो क्या माँ उससे नरमी से बात करती है, बाप उससे नरमी से बात करता है, डांट डपट, बदबख्त है ये, सुनते ही नहीं है, पता नहीं किसका असर आ गया इसके अंदर, घर से निकाल दो उसको, इसके ये कर दो वो कर दो, नहीं हम उसके साथ इंतहाई तुर्श और सख्त हो जाते हैं। चौथे इमाम क्या सिखा रहे हैं, बारे लहा इनसे अच्छे बर्ताव में मेरी मदद फरमा। अगर कोई रास्ते से कदम हटा गया है, उसके कदम मुतजलजल हैं, वो सरकशी की तरफ राकिब है, तो आप अपने आप को और ठंडा कर लीजिए, आप अपने आप को और मीठा कर लीजिए। अच्छा हम लोग कोई काम करते नहीं जब तक हमें अजर ना मिले, खुदा हमको हमसे बेहतर जानता है। ये अगर हम अपने जो चीज हमें औलाद से चाहिए फरमावरदार हो जाए, माँ बाप जो कह रहे हैं बात माने, अच्छा वो बदतमीज हो गया औलाद सरकश हो गया, अब इमाम कह रहे हैं तुम अपने रवैये को नरम कर लो, तो हम अपने रवैये को नरम करेंगे तो हमें क्या मिलेगा। चौथे इमाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहि सलातो वस्सलाम, चौथे इमाम की एक हदीस है, गौर से सुनिएगा और नतीजा आफ कीजिएगा। चौथे इमाम इरशाद फरमाते हैं, जो ये चाहता है कि मैदान कयामत में वो अल्लाह की रहमत के साए में रहे, जो ये चाहता है मैदान कयामत में अर्श उला के साए में रहे, जो ये चाहता है मैदान कयामत में उसके दिल में खौफ ना हो, उसे चाहिए तीन अमल करे।
अब ये बात बताइए, यहाँ दुनिया में तो बहुत सारे रिश्तेदार हैं, दोस्त अहबाब हैं, हमारे मददगार, जरा परेशानी होगी सब मदद के लिए आ जाते हैं, मगर मैदान कयामत ऐसा मैदान है जहाँ कहते हैं ना माँ अपने बच्चों को छोड़ देगी, भाई भाई को नहीं पहचानेगा, क्यों? हर शख्स को ये फिक्र होगी मैं किस तरह जन्नत पहुंचूं, इस मैदान कयामत से निकलूं कैसे, जहां एक एक सांस का हिसाब देना पड़ रहा है, अपना नामा अमाल खुद देना पड़ रहा है, और उस मैदान कयामत में अगर किसी को अल्लाह बुला ले, आ जाओ मेरे अर्श के साए में, आ जाओ, खुदा रहमत की नजर डाले, खुदा उसके दिल से खौफ निकाल दे, तो कितनी बड़ी नेमत है। तो हमें करना क्या पड़ेगा, का तीन काम। पहली चीज, तुम जिस चीज की लोगों से तमन्ना करते हो वो चीज तुम खुद लोगों को दो। मुश्किल बात है, हम शौहर से तमन्ना करता हमसे वफा करें, आप पहले उसको वफा दीजिए। हम औलाद से तमन्ना करते हमारे फर्मा बरदार हों, हमसे नरमी से पेश आए, मोहब्बत करें, आप उसको मोहब्बत दीजिए। अच्छा, पहले हम क्यों करें? हम सूरह वाकिया की आयत है, साबिकीन साबिकून, अली के चाहने वाले साबिकीन में से होते हैं, नेकियों में पहल करते हैं। तो जो आप दूसरों से चाह रहे हैं वो आप खुद कीजिए, और यकीन जानिए जब हम खुद करेंगे, पत्थर भी कोई होगा ना तो पिघल के मोम हो जाएगा। आप नेकी की इब्तिदा खुद कीजिए, मौला का जुमला। दूसरी चीज, कोई किसी काम में उस वक्त तक हाथ ना डालना जब तक तुम्हें यकीन ना हो जाए इस काम में अल्लाह की इताअत है, और जिस काम में अल्लाह की मासिया तो छोड़ देना। दूसरी बात, जिंदगी में अपनी डायरी में लिखिए और ये रूल बना लीजिए, हमें जिससे जो चाहिए हम उसको देंगे, हम पहल करेंगे। दूसरी चीज, जिस काम में अल्लाह की इताअत होगी बस हम वही काम करेंगे। तीसरी चीज, लोगों की ऐब जोई में ना लगे रहो, अपने ऐब ढूंढो, अपने ऐब ढूंढो, अपने ऐबों को दूर करो, लोगों की ऐब जोई ना करो। अगर हम ये तीन काम करें आखरत बखैर। और इमाम ने दुआ में यही जुमले कहे कि तुम अलबाइलहा उससे अच्छे बर्ताव में मेरी मदद फरमा। क्यों मदद फरमा जुमला क्यों? जब हमें गुस्सा आ जाए किसी पर, बेटी पे, बेटे पे, किसी पर गुस्सा आ जाए, हम क्या क्या बोल जाते हैं हमें एहसास नहीं है। बाद में भले मोहब्बत आएगी, बाद में एहसास होगा हमने बहुत डांट, ज्यादा डांट दिया। मगर इसीलिए कहा चौथे इमाम ने, अल्लाह से मदद मांगो, अल्लाह तू मदद कर दे, मैं से उस तरह पेश आऊं जिस तरह तू चाहता है। और ये फर्श अज़ा इसीलिए है, इसीलिए फर्श अज़ा है। अगर किसी के कदम मुतजलजल है तो फर्श अज़ा पे आके हुसैन से सीखे। कैसे सीखे? रिवायत में है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सलावत भेजी बाबा, इमाम हुसैन इरशाद फरमाते हैं, मैं अपने बाबा अली के साथ रात के अंधेरे में खाने काबा का तवाफ कर रहा था, रात अंधेरी थी। एक मरतबा मेरे बाबा के कानों में, मेरे कानों में किसी नौजवान के रोने की सदा आई, और वह नौजवान बहुत तड़प तड़प के रो रहा था। मेरे बाबा अली कहते हैं, हुसैन जाओ इस जवान को मेरे पास लेके आओ। कहा खाने खुदा में, खाने काबा के पास और भी बहुत से लोग थे जो इबादतें कर रहे थे रात के अंधेरे में। मैं लोगों को चीरता हुआ गया और उस जवान के पास पहुंचा जो बहुत तड़प तड़प के रो रहा था। मैं गया उसको लेके अपने बाबा अली के पास आया। मेरे बाबा ने देखा वो जवान बहुत खूबसूरत है। मेरे बाबा उससे पूछते, क्या हुआ इतना तड़प तड़प के तुम गिरिया कर रहे हो, क्या चाहिए तुम्हें अल्लाह से? कहा मौला आप क्यों पूछते हैं, आप ना पूछिए मौला, मैं गुनाहगार हूँ, मैं अपने गुनाहों की सजा भुगत रहा हूँ। मौला कहते, नहीं मुझे बताओ क्या हुआ तुम्हारे साथ। अच्छा मौला तो नस्लों का हाल जानते हैं, क्यों पूछ रहे थे? अगर ना पूछते तो हम तक पैगाम कैसे पहुंचता? तो मौला ने कहा, मुझे बताओ वाकया क्या हुआ है। वो कहते हैं कि मैं जवान था और मैं बुरे कामों में मुलव्वस था, मेरा बाप मुझे मना करता था, मगर मैं अपने बाप की बात नहीं मानता था, कभी कभी मैं अपने बाप को गालियां भी दे देता था। मुझे पता चला कि मेरे बाप के पास एक संदूकची है और उसमें मेरे बाप ने थोड़ी रकम जमा करके रखी है। मैं जो पैसों को लुटा चुका था बाप के और बुरे बुरे कामों में मुलव्वस था, एक मरतबा उस संदूकची को खोला, मेरे बाप ने मुझे रोकना चाहा, मैंने अपने बाप का हाथ पकड़ के झटका दिया, मेरा बाप जो जमीन पे गिरा बूढ़ा था, उठ नहीं सका, उठ नहीं सका। और मैंने उस संदूक में से वो रकम निकाली और रकम निकाल के रकम लेके जाने लगा तो मेरा बाप रो रहा था। उसने कहा, मैं
नहीं दे रहा, मैं खाने पापा के पास जाके तुझे बदुआ दूंगा। और ऐसे ही हुआ, मेरे पापा ने रोजे रखे, जब रोजे रखे नमाजें पढ़ी खाने काबा के करीब पहुंचा, खाने काबा के गिलाफ को पकड़ के रो रो के कहा, बारिलाहा इस जवान औलाद ने मुझे बहुत दुख दिए, खुदाए इस पर भी अजाब नाजिल कर। मेरे बाप की दुआ अभी मुकम्मल नहीं होने पाई थी कि मेरे जिस्म का एक हिस्सा खुश्क हो गया, यानी बिल्कुल खुश्क हो गया, उसमें इतनी जान नहीं थी। मैं लंगड़ा लंगड़ा के मौला इसलिए चल रहा हूं कि मेरा एक हिस्सा खत्म हो चुका है, खुश्क हो चुका है। मौला कहते ना घबराओ। फिर क्या हुआ? कहा मौला फिर मैंने अपने बाप से माफी मांगी, बाबा मुझे माफ कर दीजिए, मगर मेरा बाबा मुझे माफ करने पर तैयार नहीं था। 3 साल गुजर गए, मैं अपने बाप से मुसलसल माफी मांगता रहा 3 साल तक। जब 3 साल गुजर गए तो मेरे बाबा का दिल कुछ नरम हुआ। मैंने अपने बाबा को तैयार किया, बाबा आप अपने खाने काबा के पास बद्दुआ दी थी ना, आप चलिए खाने काबा के पास, वहीं दुआ कीजिए, खुदा मेरे गुनाहों को माफ कर दे। मेरा बाप राजी हो गया। अपने बाप को ऊंट पे सवार करके मैं मक्के में ला रहा था, रास्ते में एक सहरा पड़ता था, रात का वक्त था, एक परिंदा उड़ा तो मेरा बाप जिस ऊंट पे था वो ऊंट घबरा गया। अब जब ऊंट तेजी से दौड़ने लगा, मेरा बाप उस ऊंट से गिरा, सर पत्थर से टकराया, मर गया। मेरे बाप का इंतकाल हो गया, बाप को वहीं दफना दिया। और मौला अब मैं हूं और खाने काबा है। मैं गिड़गिड़ा के मांगता हूं, खुदा मैं बदबख्त हूं, मेरे बाप का भी इंतकाल हो गया, मुझे माफ करने वाला चला गया, मेरे गुनाहों को बख्श दें। मौला अली कहते हैं ना घबराओ, तुम्हारी मदद के लिए हम आ गए हैं। असदारों, ये मौला अली का जुमला फकत सामने वाले के लिए नहीं था, हम सब के लिए था। हम किसी मुश्किल में गिरफ्तार हो, मौला अली का वास्ता दीजिए और जिस तरह मौला ने कहा है वो अमल कीजिए, यकीनन खुदा हमारी परेशानियों को दूर कर देगा। मौला कहते हैं मैं मदद करता हूँ, मुश्किल दूर हो जाएगी। क्या बताइए? क्या मुझे रसूल अल्लाह ने एक दुआ बताई है और उस दुआ में अल्लाह का इस्मे आज़म है। तुम उस दुआ को पढ़ो और खुसूसन शबे ईदुल अज़ा, यानी जो 10 ज़िलहिज की रात है, उस रात में तुम इस दुआ को पढ़ना और ईदुल अज़ा के दिन मेरे पास आना। वो शख्स कहता है, मौला हुसैन कहते हैं जब मेरे बाबा ने दुआ बताई और दुआ के फजाइल बताए, कैसा ही दर्द हो, कैसा ही मर्ज हो, कैसी ही परेशानी हो, फख्र हो, गुर्बत हो, तुम ये दुआ पढ़ोगे खुदा तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा, मुश्किल आसान कर देगा। इमाम हुसैन कहते हैं मैं इस दुआ के फजाइल सुनकर बड़ा खुश था। वो जवान चला गया और ईदुल अज़हा के दिन आया और ये कहता हुआ आया, मौला आपने सच कहा था, दुआ कबूल हो गई मेरी, खुदा ने मुझे बख्श दिया। और उसने अपने जिस्म को खोल के दिखाया, चादर हटाई तो मौला देखते हैं बिल्कुल सेहतियाब हो चुका है। मौला कहती है देखा खुदा ने कहा है ना। कहा तुझे शिफा कैसे मिली? कहा जी मैं दुआ पढ़ के सो गया, ख्वाब में रसूल इस्लाम तशरीफ लाए, मेरे जिस्म पे हाथ फेरते जाते थे और कहते जाते थे तूने खुदा के जिक्र को याद रखा, खुदा ने तुझको शिफा दे दी। सलावत दीजिए बाबा से। और वो दुआ कौन सी है? दुआए मशलूल हम सब की किताबों में है। हम लोग सोचते हैं बहुत बड़ी है, कैसे पढ़ेंगे, लेकिन जो परेशान हाल हो ना उसको बड़ी नहीं लगती। पढ़िए दुआ, कोई परेशानी हो, कोई मुश्किल में गिरफ्तार हो, इस दुआ को पढ़िए, अली इब्ने अबी तालिब के हक का वास्ता दीजिए और खुदा मुश्किलों को दूर कर देगा। यह है दुआए मशलूल जो एक सरकश औलाद को मौलाए मुत्तकियान ने दी। तो मौला चौथे इमाम अपनी दुआ में सिखाते हैं, अपनी औलाद को तरबियत ऐसे करो कि वो सरकश ना होने पाए, लेकिन अगर सरकशी आ जाए तो नरमी से पेश आओ, अच्छा बर्ताव करो। और क्यों अच्छा बर्ताव करें? ताकि हमारी औलाद नेक हो जाए। और अगर किसी के औलाद फरमा बरदार है तो वो खुदा का शुक्र अदा करे। क्यों? अगर औलाद फरमा बरदार है तो इमाम जमाना की दुआ में शामिल है। इसलिए कि हबान एक रिवायत बयान करते हैं कि मैं छठे इमाम सादिक़े आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक़ अलैहिस्सलाम हबान कहते हैं कि मैं आया छठे इमाम की खिदमत में और इमाम से कहता हूँ मौला मेरा बेटा बड़ा फर्मा बरदार है, मेरा बड़ा ख्याल रखता है। मौला कहते हैं मुझे मालूम है, मेरी मोहब्बत उससे बढ़ गई है, मैं उसको दुआ में याद रखता हूँ। क्या मतलब? वक्त के इमाम की दुआ में उसका नाम आ जाता है जो अपने माँ बाप का फर्मा बरदार है।
और फिर छठे इमाम की रिवायत बयान करते हैं, एक मरतबा रसूल इस्लाम के पास उनकी रजाई बहन आई, रजाई बहन बीबी हलीमा की औलाद, बीबी हलीमा की बेटी आई रसूल अल्लाह के पास, रसूल अल्लाह खड़े हो गए, रसूल अल्लाह ने बिठाया उसको, उससे हंस हंस के बातें करते रहे, उसके सामने खजूरें पेश की, पानी पेश किया, और जब तक वो खातून रही, रसूल इस्लाम बहुत खुश अखलाकी से पेश आता है, वो खातून चली गई। उसके थोड़ी देर के बाद उसी खातून का भाई आया। अब जब भाई आया तो रसूल का रवैया कुछ मुख्तलिफ था। अब रसूल उससे उस तरह बात नहीं कर रहे थे जिस तरह उसकी बहन से पेश आए। जब वो भी उठ के चला गया तो लोगों ने सवाल किया, अल्लाह के रसूल, ये दोनों सगे बहन भाई हैं, आपके रजाई बहन भाई हैं, मगर आपका रवैया दोनों से मुख्तलिफ था, आप उस बहन, आपने उसकी बहन का बहुत एहतराम किया। का वजह यह है कि वो अपने माँ बाप का बहुत ख्याल रखती है, क्योंकि वो अपनी माँ का बहुत ख्याल रखती है और ये बेटा अपनी माँ का उतना ख्याल नहीं रखता, इसलिए मेरी खुशनुदी उसके साथ थी। तो बस इमाम ने तरीका सिखा दिया, दुआएं मांगो बरला हमारी औलाद को सरकश न कर। अब आखिरी नुकता, चौथे इमाम इस दुआ में कहती है, और हमारी गुफ्तगू का पांचवा नुकता है, चौथे इमाम एक अहम चीज की तरफ तवज्जो दिला रहे हैं। इमाम कह रहे हैं, अल्लाह से मांगो, तो दुआ में जुमले हैं क्या, बरला मुझको मेरी औलाद को शैतान से महफूज बना दे, शैतान के शर से महफूज बना दे। और क्यों बना दे, मौला का आगे जुमला, खुदा तो अपनी कुव्वतो तवानाई से उसे हमारी राह से हटा दे, रास्ते से हटा दे, कि हमें बार बार गुमराह ना कर सके। हम और आप बच्चों का लिबास, बच्चों की तालीम, बच्चों की गिजा, सबका बहुत ख्याल करते हैं, मगर हम अगर उसके दुश्मन को नहीं पहचानते, दुश्मन कौन है, शैतान। सूरह यासीन में खुदा कह रहा है, सूरह यासीन की आयत नंबर 60, रबीउल जलाल कह रहा है, अल्लाह ताबुदु शैतान इन्नहु लकुम अदुवुम मुबीन, शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, मगर इस खुले दुश्मन को हम पहचानते ही नहीं। हम हर चीज से बचाएंगे, अभी कोरोना वायरस फैला हुआ है, बच्चों को सैनिटाइज करना है, हाथ मास्क पहन के जाना है, हर चीज का ख्याल है, मगर जो चीज उनकी रूह को खत्म कर दे, उनकी आखरत को मिटा दे, हम उससे बेखबर है, हमें शैतान की परवाह नहीं है। और चौथे इमाम कह रहे, दुआ मांगो खुदा इस शैतान को तुम्हारी राह से हटा दे। कैसे हटाएगा खुदा, रसूल खत्मी मर्तबत अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल इस्लाम रिशाते अपने सहाबियों के दरमियान बैठे हुए थे। और ये जो पांच पॉइंट्स है ना, ये हमें हिफ्ज हो जाने चाहिए, ताकि हम अपने बच्चों को, बच्चों के बच्चों को ये बात सिखा सकें। रसूल खुदा कहते हैं, मैं तुम्हें ऐसी बात बताऊं कि शैतान तुमसे दूर हो जाए। तो कहें, ऐसा कैसे मुमकिन है रसूल अल्लाह, शैतान तो बहकाता है, वसवसा डालता है। कहा, मैं बताता हूँ, पहली चीज रसूल बताएंगे, पहली चीज, अगर तुम अव्वल वक्त नमाज पढ़ोगे, शैतान तुमसे डरा रहेगा। कितनी बड़ी बात है, हम सब किससे डरेंगे, शैतान से। हम नेकी करना चाहते हैं मगर शैतान हमें गुमराह कर देता है। रसूल कहते हैं, अगर तुम अव्वल वक्त नमाज पढ़ोगे, शैतान तुमसे डरा रहेगा। अपने बच्चों को सिखा दीजिए, पढ़ लेंगे ना नमाज, अभी कजा थोड़ी हो रही है। कहा, कजा तो नहीं हो रही, मगर जितनी देर करोगे शैतान तुम्हारी राह में आ जाएगा। पहली चीज अव्वल वक्त नमाज। दूसरी चीज, जब तुम रोजा रखते हो तो रोजा रखने से क्या होता है, शैतान का चेहरा स्याह हो जाता है। अल्लाह हम सबको तौफीक दे कि हम सब अपने कजा रोजों को मुकम्मल करें, और जिसके कजा रोजे मुकम्मल है वो महीने के तीन रोजे रख सके, अब महीने के शुरू में, औसत में, आखिर में। जो रोजा रखता है, रसूल खुदा कहते हैं, वो शैतान के चेहरे को स्याह कर देता है। अच्छा, दो चीजें हो गई, नमाज अव्वल वक्त, रोजा। तीसरी चीज, कहा जो सदका देता है तो सदका ये है कि शैतान को, शैतान की गर्दन को तोड़ देता है, शैतान की कमर को तोड़ देता है। अब अगर किसी कमर टूट जाए तो फिर वो किसी को क्या बहकाने की फिक्र करेगा। कहा, तुम सदका दो, शैतान की कमर को तोड़ दो। और सदका इतना अहम है, उसमें एक एहतियात हम लोग नहीं करते। क्या, जब भी हम किसी के लिए सदका करते हैं ना, इधर सदका किया, फोन कॉल घुमाई, फला को ये कपड़े पहुंचा देना, दिल में नियत है कि फला जगह बकरा करवा देना, फला जगह किसी को ये पैसे दे देना, और अगले ही लम्हा घर में किसी फर्ज से हमने सदका कर दिया, अल्लाह मुश्किल डाल देगा। सदके के आदाब में है। सदका क्या है, आप कोई भी नेकी करके अल्लाह से कहते हैं, अल्लाह इस नेकी को कबूल कर ले, और मेरी हाजत जो है
इस हाजत में जो जो रुकावटें उनको दूर कर दे और मेरे मसले को हल कर दे। ये है सदका। ये तस्वीर क्या माँ बाप को भी दे सकते हैं, क्या दोस्तों को भी दे सकते हैं, क्या हमारी बला उसको नहीं लग जाएगी? ये बला लगने का सवाल ही नहीं है, बला हटाने वाला तो खुदा है। हम नेकी पेश कर रहे हैं खुदा, ये नेकी हम सदका कर रहे हैं, इस नेकी को कबूल कर ले। और जैसे ही हमने किसी को बताया, चाहे अपनी औलाद को ही क्यों ना, मासूमिन कहते हैं उस सदके का असर जाहिल हो जाता है। इसीलिए अक्सर ऐसा होता है, बहुत से पेशेंट हैं, सदका कई लोग करवा रहे हैं, लेकिन करवा करवा के बता भी रहे हैं हमने करवा दिया और यूं करवा दिया। जैसे ही आपने किसी को बताया, सदके का असर जाहिल हो गया, क्योंकि अल्लाह कहता है जब तुम्हारी ये इबादत तुम्हारे और मेरे दरमियान थी, मुझसे मांग रहे थे, तो 10 को बताने की जरूरत क्या थी? मैं तो देख रहा हूं ना, मुझसे मांग रहा हूं, मुझे बता दिया काफी है। तो हमेशा एहतियात कीजिए, जब भी सदका करवाएं किसी का भी, कोशिश करें जबान पे दोबारा ये जुमला ही ना आए कि हमने सदका करवाया। और सदके में कितनी ताकत है, किताब कशकोल जैदी की रिवायत, आखिरी मजलिस की रिवायत है, उसमें रिवायत है कि एक शख्स था बहुत गरीब, अबू नसर अल इबाद, घर में फाका था, घर से बाहर निकला, उसे एक बहुत आलिम नजर आए। आलिम से कहा मैं बहुत गरीब हूँ, घर में फाके में क्या करूँ? आलिम ने कहा 2 रकत नमाज पढ़ो, मुस्तहब नमाज। जब उसने 2 रकत नमाज पढ़ ली, जाल दिया उसको, जाओ दरिया में फेंको और मछली आए तो मेरे पास लेके आना। दरिया में जाल फेंका, अब 2 रकत नमाज पढ़ चुका है, अल्लाह से मदद मांग चुका है, अब मछली आ गई बड़ी सी, मछली लेके फौरन उस आलिम के पास आया। आपने बताई थी ना तो मैंने नमाज पढ़ी, ये मछली जाओ, ये मेरे लिए नहीं है, ये तुम्हारे लिए, अगर तुम नमाज पढ़े बगैर जाल डालते दरिया में कोई मछली ना आती। अब मछली खुदा ने भेजी, जाओ इसको बेचो और जो गजा मिले अपने बच्चों के पास ले जाओ। वो गया, उसने मछली बेची और 2 पराठे, एक मीठा पराठा और एक कीमा भरा पराठा, 2 पराठे मेरे बड़ा खुश हुआ। मगर लेके पहले उस आलिम के पास आया, आपकी वजह से मुझे मिला, ये आप रखिए। कहा नहीं, मुझे नहीं चाहिए, जाओ अपने बच्चों का पेट भरो। अब इसने वो लिए और रास्ते में जा रहा था, घर पहुंचने से पहले रास्ते में एक औरत बैठी है और औरत के साथ उसके बच्चे बैठे, भूखे हैं, रो रहे हैं जारो कतार। जब देखा तो एक मरतबा जहन में सब, आपको और होता आज के दौर का, मेरे बच्चे 3 दिन के भूखे हैं, पहले मैं अपने बच्चों की भूख प्यास मिटा लूं फिर किसी और का सोचूंगा? नहीं, उसने सोचा मेरे बच्चे, मेरी बीवी भूखी, ये औरत भी भूखी, इसके बच्चे भूखे, फर्क क्या है? ये भी अल्लाह के बंदे, वो भी अल्लाह के बंदे। उसने वो दोनों पराठे उठा के, वो औरत जिसकी आंखों से आंसू गिर रहे थे, उस औरत को दिए, कहा तुम भी खाओ अपने बच्चों को भी खिलाओ। और ये कह के सर झुका के अपने घर जाने लगा। जैसे ही घर जाने लगा तो फिक्रमंद है, बीवी को क्या जवाब दूंगा? एक शख्स ढूंढता हुआ आया, अबू नसर कहा है, अबू नसर कहा है? लोगों ने कहा खड़ा तो है, जा तो रहा है। उसके पास आया, कहा मैं तुमको कब से ढूंढ रहा था, तुम्हारे बाप ने 30,000 दिरहम मेरे पास रखवाए थे और ये नहीं बताया था कि क्या करना है, तुमको काफी अरसे से ढूंढ रहा हूँ, ये लो अपनी रकम। वो शख्स हैरान है, मैंने अभी सदका किया और खुदा ने मुझे मालदार कर दिया। कहा एक मरतबा वो इतना मालदार हो गया, घरों का मालिक बन गया। कहा एक मरतबा रात को सो रहा था, ख्वाब में देखा मैदान कयामत है, मैदान कयामत में जब उसे लाया गया, तराजू सामने रखा गया, उसकी नेकियां रखी जा रही थी, नेकियां करता था तो भी खुदा उसको दे रहा था, मगर जब नेकियों का पलड़ा देखा तो हल्का था और गुनाहों का पलड़ा भारी था। अच्छा भारी क्यों था? नेकियां भी तो हम लोग करते हैं, मसला यह है गुनाह करके हम, अब वो तो हमें पता ही नहीं चलता हमने गुनाह कब कर दिया, किसको क्या बोल दिया, किसको क्या कह दिया, अब वो तो हम गुनाहों को काउंट ही नहीं करते। अगर काउंट करें तो गुनाह ज्यादा करते हैं। और यही वजह है कि जब मैदान कयामत में गुनाह रखे जाएंगे तो अल्लाह इतना बड़ा अंबार कैसे, अब वो परेशान है, नेकियां कम है। तो अब खुदा ने कहा इसकी कोई और अमानत है? तो मलक कहता है हाँ इसकी अमानत है, उस औरत के आंसू जिस वक्त इसने पराठे दिए थे, वो आंसू लाके उस पराठे में रख दिए। जैसे ही आंसू लाके उस पराठे में रखे, पराठा थोड़ा भारी हुआ। कहा इसने 2 पराठे उन गरीबों को खुदा तेरे लिए दिए थे, ये फकत नेकी तेरे लिए थी। खुदा ने कहा लाके वो 2 पराठे इस यहाँ पे रख दो। जैसे ही वो रखा, नेकियों का पलड़ा इतना भारी हो गया कि वो जन्नत के काबिल बन गई, आंख खुल गई। तो पता ये चला कि हम सदका दें मगर एहतियात करें, अपनी औलाद को सदका देना सिखाएं। तो पहली चीज अव्वल वक्त नमाज, दूसरी चीज रोजा, तीसरी चीज सदका, चौथी चीज जो काम करें फकत खुदा के लिए करें। हम कुछ भी घर में कुछ कर रहे हैं, घर से बाहर कुछ कर रहे हैं, कुछ भी मजलिस में आए फकत खुदा के लिए।
अल्लाह के लिए, ये अल्लाह को पसंद है मजलिस में आना, अल्लाह को पसंद है हुसैन पे रोना, बस मौला मैं इसलिए मजलिस में आई खुदा तेरे कुर्ब के लिए। और आखिरी और पांचवी चीज जो हमें अपने बच्चों को सिखानी है, खुद सीखनी है, वो क्या आखिरी चीज, ये अस्तगफार कसरत से करें। कहा जब कोई अस्तगफार करता है ना तो ऐसे है कि उसने शैतान का गला काट दिया, मार दिया उसको। अगर हम अस्तगफार रोजाना करना अपनी आदत में बना लें, दुरूद रोज पढ़ना अपनी आदत बना लें, तो यकीन जानिए फिर शैतान हम पर वसवसा नहीं डाल सकता, हमें गुमराह नहीं कर सकता। और खुदा चौथे इमाम की इस दुआ जो औलाद के हक में बताई है मौला ने, मौला हम सबको पढ़ने की तौफीक दे और हम सबको इस दुआ पर गौर करने की तौफीक दे। आज मैंने आपके सामने दो नुक्ते बयान कर दिए। पहली नुक्ता कि खुदा हमारी औलाद सरकश ना हो, अगर है तो हमें उससे नेक बर्ताव करने की तौफीक दे, और अल्लाह हमारी औलाद को और हमको शैतान से बचा ले। हम लोग कभी सोचते नहीं ये जिंदगी इस तरह गुजर गई, कल छोटे से थे बड़े हुए आज कब्र के पास हैं। मोमना थी जो अशरफ बानो, माशाल्लाह, कोई कह सकता था उनको मुहर्रम में कि ये साल चली जाएंगी? हम में से कोई नहीं जानता कि आखिरत की मंजिलें करीब हैं। और आखिरत की मंजिलें कितनी कितनी मुश्किल है, दो जुमले, आयतुल्लाह शुबैरी जंजानी इस जमाने के मराजेई में, आयतुल्लाह शुबैरी जंजानी कहते हैं, हाशिम कुज़वीनी कहते हैं, बहुत बड़े रूहानियत के आलिम हैं। कम एक मरतबा कब्रिस्तान से गुजरा और देखा एक कब्र के ऊपर एक काला कुत्ता बैठा हुआ है। हाशिम कुज़वीनी कहते हैं एक बार की खुदा ने नजरों से हिजाबात हटा दिए, मकाशफे की हालत हुई और मैंने देखा वो काला कुत्ता मुझसे कह रहा है, हाशिम कुज़वीनी जो कब्र है ना, मैं इसका मुर्दा हूं। और मेरा ये हाल क्यों है, मेरी माँ मुझसे नाराज है, मैंने अपनी माँ का दिल दुखाया था, इसलिए मेरी आज मैं जो इस कुत्ते की शक्ल में हूँ, इसलिए हाशिम कुज़वीनी मेरी माँ से मेरा कसूर माफ करा दो ताकि मुझे निजात मिल जाए। कोशिश कीजिए कोई माँ किसी औलाद से नाराज ना हो, औलादें अपने माँ बाप को राजी रखें। एक करबला है जहाँ हम देखते हैं माएँ अपने बेटों से राजी, बेटे अपने माओं से राजी। माएँ अपने बेटे को शबे आशूर तैयार कर रही हैं, कुर्बानी देना है, और जब बच्चे ना रहे तो माएँ क्या क्या कह रोती हैं, वाह अली अकबरा, अली अकबर तुम ना रहे तो सर पे चादर भी ना रही, वाह कासिमा, कासिम तुम ना रहे तो आज माँ कैदी बन गई। हर मार होती थी अपने बेटे को याद करके। और अज़ादारों आज पहली सफर है, पहली सफर का दिन किसी तौर से भी आशूर से कम नहीं है। क्यों? इसलिए कि अहले हरम को शाम के दरबार में दाखिल किया गया। और कैसे दाखिल किया गया, रिवायतों में मिलता है कि 29 मुहर्रम थी जब अहले हरम का लुटा हुआ काफिला शाम की सरहद के करीब पहुंचा। 29 मुहर्रम को शाम की सरहद के करीब पहुंचे, शिम्र मलाउन ने एक सिपाही को यजीद के दरबार में भेजा और कहा हमें इजाजत दे दे, हम इन कैदियों को दरबार में लाना चाहते हैं। जब वो सिपाही यजीद के दरबार में गया ना तो यजीद मलाउन कहता है, मलाउन कहता है, बड़े घराने के कैदी लाए हो, ऐसे तो नहीं बुलाऊंगा, शहर को आरास्ता करूंगा, दरबार को आरास्ता करूंगा, फिर कैदियों को बुलाऊंगा। दरबार में पूछता है मेरा दरबार कितने दिन में आरास्ता हो जाएगा, कितने दिनों में आईना बंदी हो जाएगी। अज़दारु सोचो आईना बंदी हो रही है, अली और फातिमा की बेटियों के सर पे चादर नहीं है, हाथ पसे पुष्ट बंदे हैं। दरबारियों में से किसी ने कहा अमीर 2 हफ्ते लग जाएंगे, का मैं इतना इंतजार नहीं करूंगा। किसी ने कहा अमीर 1 हफ्ता लग जाएगा, का मैं इतना भी इंतजार नहीं करूंगा, का अमीर 2 दिन दे दे, हम 2 दिन में शहर को भी सजा दे और तेरे दरबार को भी आरास्ता कर दे। अज़ादारों 2 दिन यार दरबार सजता रहा और अली की बेटियां शहर शाम के बाहर खड़ी रही। ज़ैनबे कुबरा बार बार कहती थी सैयद सज्जाद से, बेटा अब क्या होगा, बेटा अब क्या होगा, तो सैयद सज्जाद कहते थे पुपी सब्र करना है, पुपी सब्र की मंजिल है, आप तो अली की बेटी है ना पुपी, ये मुश्किल भी कट जाएगी, गुजर जाएगी पुपी। जनाबे ज़ैनब बहुत बेचैन थी, जब दरबार सज गया, शहर आरास्ता हो गया और शहर में ऐसे सजाया गया, हर बच्चा, हर जवान, हर औरत, हर बूढ़ा सब घरों से बाहर
जब हम घर से बाहर निकलते हैं ना, अगर किसी रास्ते में रश हो तो हम रश की जगह छोड़ देते हैं कि रश में कौन घुसेगा, हम साइड से निकले। मगर आए मेरी बीबिया, जब पहले अहलम के कैदियों को शाम में दाखिल किया गया, उसी भरे मजमे से गुजारा गया। कोई पत्थर मारता था, कोई आग फेंकता था, कोई बुरा भला कहता था, सबको पता था ये बागी हैं, ये अमीर के बागी हैं, अमीर ने शिकस्त दे दी। एक बारगी जनाब ज़ैनब कुबरा शहीद सज्जाद कहते हैं, मेरी फूफी का आलम ये था, बड़े जलाल से मजमे को देखती थी। क्यों जलाल से? अली की बेटी देख रही है ये कैसे मुसलमान है, इनकी अपनी औरतों के सर पे चादर है, आले रसूल को बेचादर मकना बड़े बाजार में ले आए। ज़ैनब कुबरा बड़े जलाल से देखती थी, मगर जब भाई के सर पे नजर जाए ज़ैनब सर झुका लेती थी। का एक मकाम पर 3 घंटे तक काफिला रुका रहा, और काफिला जब रुका रहा उस जगह का नाम पड़ गया बाबू साद, का नाखों पे हमारी माँ भूपी बहने थी, और हमारे शहीदों के सरों को नेजों पे रखा हुआ था। एक बारगी शोर हुआ, रास्ता मिल गया, चलो दरबार चलो। कहा शहीद सज्जाद कहते हैं, हमें नाखों से उतारा गया, हमारी माँ भूपी बहनों को नाखों से उतारा गया। जब नाखों से उतार लिया, एक रस्सी में 12 गले बांधे, किसी का गला, किसी का बाजू, किसी की कलाई एक रस्सी में बांध दिया गया, और हमें गुलामों की तरह, मौला हमारी जान कुर्बान। बीबी कहती है, हमें गुलामों की तरह घसीटते हुए दरबार में लेके चले। अज़दारो यजीद के दरबार में 7 दरवाजे थे, 6 दरवाजों से जनाब ज़ैनब गुजर गई, और बीबी बड़ी तसल्ली देती जाती है, उम्मे फरवा ना घबराना, अली की बेटी साथ है। लैला ना घबराना, अली की बेटी साथ है। अरे बच्चों घबराना नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूँ। 6 दरवाजों से गुजर गई, मगर जब 7वां दरवाजा खुला, जो लोग शाम की ज़ियारत को गए हैं उन्होंने देखा है कितना बड़ा दरबार था। जब 7वां दरवाजा खुला है और बीबी की नजर पड़ी, 700 कुर्सी नशीन बैठे हैं, बड़े जाओ हशम में बैठे हैं। ज़ैनब कुबरा ने देख के कमर पे हाथ रख लिया और बीबी बैठ गई। जब बीबी बैठ गई, काफिला रुक गया। जैसे ही काफिला रुका, शिमर ताजियाना लेके सैयद सज्जाद के पास आया। सज्जाद फूफी से कहो, क्यों बैठ गई हैं, क्यों रुक गई हैं? अगर तुम्हारी फूफी ना होगी तो ताजियाने से हैसियत दूंगा। सैयद सज्जाद हाथों को जोड़े हुए बीबी ज़ैनब कुबरा के पास आए, कहा फूफी अम्मा क्या इरादा है? ज़ैनब कुबरा कहती है, असदारो बीबी ज़ैनब के जुमले सुनो। बीबी ज़ैनब कहती है, सज्जाद सब्र किया है, सब्र करूंगी, मगर बेटा ये कूफा नहीं है, शाम है। सज्जाद तुम देख रहे हो 700 कुर्सी नशीन बैठे हैं, वुजरा हैं, सलातीन हैं, बड़े बड़े अहदेदार हैं, क्या अली की बेटी सर पर ना जाएगी? जैसे ही ज़ैनब कुबरा ने ये जुमला कहा, सैयद सज्जाद कहते, पुपी अम्मा सबर की मंजिल है, पुपी अम्मा ये वक्त भी गुजर जाएगा। ज़ैनब कुबरा कहती है, अच्छा बेटा उठती हूँ, मगर इतनी इजाजत दे दे, जब मेरा बाबा 21 रमजान को दुनिया से जा रहा था तो मुझे पास बुला के बाबा ने मेरे कान में कहा था, ज़ैनब शाम के दरबार में जाना तो अपने बाबा को बुला लेना, ज़ैनब मुझे बुला लेना, मैं तेरे साथ जाऊंगा। सज्जाद मैं अपने बाबा को बुला लूं। ज़ैनब कुबरा खड़ी हुई, नजफ की तरफ रुख करके कहा, या हैदर कर्रार, मेरे बाबा अली मेरी मदद को आइए, ज़ैनब को शाम के दरबार में दाखिल होना है, या अली मदद कहकर ज़ैनब कुबरा शाम के दरबार में दाखिल हो गई। अल्लाह वसेना जरमुन कलबून बार
تجھے آل محمد کے مصائب کا واسطہ, ہماری اس قلیل عبادت کو ہم سے قبول فرما لے. مابو تو اہل حرم کے مصائب کے صدقے میں ہم سب کے تمام گناہ کبیرہ و صغیرہ معاف فرما دے. خدایا تجھے واسطہ سید سجاد کی بے کسی کا, تجھے واسطہ زینب کبریٰ کی مظلومیت کا, ان مظلوم کربلا کے صدقے میں پروردگار امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما دے. ہم سب کو امام کے انصار و اوان میں شامل فرما. خدا یہ سب مومنات حاجت مند ہیں, ان سب کی دلی حاجات کو پورا فرما دے. جو لا ولد ہے اسے اولاد عطا کر دے, جو اولاد والے ہیں خدا ان کی اولاد کو نیک صالح بنا دے. بارالہ جن کے بچے بڑے ہو گئے ان کو اچھے بر عطا کر دے, بے گھر کو گھر عطا کر دے, جن کا رزق تنگ ہو گیا رزق میں برکت دے دے. بارالہ عزداری امام حسین کی حفاظت فرما, ہمارے عزداروں کی حفاظت فرما, ہمارے علماء کی حفاظت فرما, ہمارے مقدس مقامات ائمہ کے روزوں کی حفاظت فرما. خدایا آپ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. اور بارالہ جب امام زمانہ ظہور فرمائیں اور صدا دیں تو لبیک کہنے والوں میں ہم سب آگے آگے ہوں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.